रिलैक्स ऑटो वर्कशॉप में आपका स्वागत है। देखिए स्प्लेंडर गाड़ी है। हम जब 40 से ऊपर चलाते हैं तो मीटर से खर खर की आवाज़ आती है। तो हमने इसमें थोड़ा ऑयल डाल लिया है, चेन निकाल के ऑयल डाल लिया है और थोड़ा हवा का प्रेशर मारेंगे तो हवा के प्रेशर से ऑयल पूरा ऊपर तक पहुंच जाएगा। तो हमने आप लोग के साथ भी ऐसा केस आया होगा कि मीटर से आवाज़ आती है तो हम लोग मीटर बनने को दे देते हैं, और ये जुगाड़ हमने किया है कई गाड़ियों में तो इसकी आवाज़ चली गई है। आप लोग भी ऐसा कर सकते हैं।